हेलो दोस्तों, कैसे आप लोग? गाइस आशा करता हूँ लोग बढ़िया होंगे। तो गैस मैं थंबनेल देख के समझता हूँ किस टॉपिक पर वीडियो होने वाला है। तो गैस क्या आपके पास सैमसंग का गैलेक्सी S23 अल्ट्रा डिवाइस है? जी कैसे, अगर आपके पास भी सैमसंग का S23 अल्ट्रा डिवाइस, उस लोग कमेंट कर रहे हैं कि हमारे डिवाइस में स्पीकर प्रॉब्लम आ रहा है, स्पीकर में साउंड कम आ रहा है, कैसे ठीक करें। तो गैस यहाँ पर मैं स्मोक 100% है फिक्स हूँ। उससे पहले मैं आपसे एक ही बात बोलना चाहूँगा, अगर आपको वीडियो पसंद आई, वीडियो को लाइक के देना, यहाँ पर पहली बार आए हो सब्सक्राइब कर लेना। हम ऐसे इन्फॉर्मेशन वीडियो की लेके आते रहते हैं। अगर आपका कोई सवाल है कमेंट कर सकते हो, मैं उस कमेंट कर रिप्लाई देने की कोशिश करता हूँ। गैस आपको सवाल, आपका रीजन कुछ भी हो सकता है कि भाई हमने मोबाइल को जब से अपडेट किया स्पीकर में साउंड आना बंद हो चुका है या कम हो चुका है। किसी किसी भाई का सवाल है हमारे स्पीकर वॉल्यूम काफ़ी कम हो गया है। किसी भाई का सवाल हो सकता है हमारे स्पीकर में धूल मिट्टी बगी जिसकी वजह से साउंड कम आ रहा है, कैसे ठीक करें। किसी भाई का सवाल हो सकता है हमारा मोबाइल पानी में कुछ का स्पीकर में पानी बच चुका है, कैसे निकालें। आपको इस वीडियो को एंड तक पहुंच करना है। स्पीकर के रिगार्डिंग इस पॉइंट को मैं 100% फिक्स करा रहा हूँ। कोई भी प्रॉब्लम हो स्पीकर में, सबसे पहली बात तो आपको करना क्या है, सेटिंग पे जाना है। एंड सेटिंग में आने का सबसे नीचे आपको एक ऑप्शन दिखाई देगा सॉफ्टवेयर अपडेट का। जैसे किसी किसी भाई का सवाल था कि भाई अपने मोबाइल को जब से अपडेट किया स्पीकर में साउंड है ऑटोमेटिक अंदर से ही कम हो चुका है। तो कैसे यहाँ पर एक चीज़ बोलना चाहूँगा, सैमसंग के डिवाइस में कभी कभी अपडेट के साथ में बग आए थे जिसकी वजह से हमें काफ़ी सारे इशूज़ मिलते हैं। अगर आपको लगता है अपडेट करने के बाद आपके डिवाइस में स्पीकर में कोई प्रॉब्लम आ रही है, कम साउंड हो गया है, कुछ अदर प्रॉब्लम आ रही है, तो आपको करना क्या है, नेक्स्ट अपडेट का वेट करना है, जो कि वो एक बग फिक्स अपडेट को रिलीज करेंगे, उसमें आपके बग फिक्स हो जाएंगे। ये एक सॉफ्टवेयर होता है, सॉफ्टवेयर अपडेट के साथ आना कोई, तो सॉफ्टवेयर अपडेट के साथ ही वो फिक्स कर देते हैं। देन यहाँ पर आपको सॉफ्टवेयर अपडेट के ऊपर ही एक ऑप्शन दिखाई देगा एसएबिलिटी का, इस पर आपको क्लिक करना है। अब यहाँ पर आपको एक ऑप्शन दिखाई देगा एड्स अबाउट एसबिलिटी हेयरिंग इनहेंसमेंट, ठीक है, हेयरिंग इनहेंसमेंट पर क्लिक करना है। जैसे आप हेयरिंग इनहेंसमेंट पर क्लिक करोगे आपको नीचे आना सिंपली, यहाँ पर आपको एक ऑप्शन दिखाई देगा, यहाँ से आप कुछ भी सेटिंग कर सकते हो, ठीक है। सबसे पहली बात तो आपको लगता है आप हेडफोन जैक लगाते हैं, एक साइड साउंड आ रहा है, एक साइड में नहीं आ रहा है, ऐसे ही आपका फोन स्पीकर है, आप चाहो तो स्पीकर को एक साइड के स्पीकर को ऑफ कर सकते हो, ऊपर का या नीचे का यहाँ से, ठीक है। आपको चेक कर लेना किधर है ये, ठीक है, लेफ्ट है राइट है। आप यहाँ से ट्राई करके स्पीकर को बंद से चेक कर सकते हो। अगर आपको दोनों स्पीकर में साउंड चाहिए तो आपको इसे बीच बीच में लगा देना है। प्रॉपर तरीके से आपके स्पीकर में से साउंड आने लगेगा दोनों तरफ से। आप चाहो तो कनेक्टेड ऑडियो दिखाई दे रहा है आपको, आपका कोई ब्लूटूथ वगैरह है वायर्ड, आप यहाँ से एक कान को बंद कर सकते हैं यहाँ से, या आपको बंद है ऑलरेडी तो आपको इसे बीच बीच में कर देना, दोनों तरफ से साउंड आने लगेगा, ठीक है। तो आप इस पर जाके हेयरिंग एनहेंसमेंट पर क्लिक करके यहाँ पर नीचे सबसे फोन स्पीकर है, प्रॉपर तरीके से आपको बीचों बीच में लगा देना है। अब किसी किसी भाई का सवाल सकता है भाई हमारे स्पीकर में साउंड कम आ रहा है, ऑलरेडी बीचों बीच में लगा हुआ है, तो आपको करना क्या है, एक बार लेफ्ट या राइट करने के बाद इसे दोबारा से बीच बीच में लगा देना है। मतलब एक बार इसे आपको हिला देना ताकि अपडेट हो सके। आपका साउंड कभी कभी ऑटोमेटिक रुक जाता है, वो आने लगता है, ठीक है। देन आपको आना है बैक। जैसे कि फिर बैक आओगे, आप किसी किसी भाई का सवाल था स्पीकर में पानी बच चुका है, धूल मिट्टी हो गई जिसकी वजह से साउंड कम आ रहा है, तो आपको करना क्या है कि गूगल पे जाना है किसी भी ब्राउजर पर, ठीक है। यहाँ पे आपको सर्च करना है क्लियर स्पीकर। जैसे कि यहाँ पर क्लियर स्पीकर सर्च करोगे आपके सामने एक वेबसाइट आएगी जिसका नाम है फिक्स माई स्पीकर, और फर्स्ट नंबर पर ही आ जाएगी, ठीक है। देन आपको उस पर क्लिक करना है। जैसे आप इस पर क्लिक करोगे यहाँ पर देख सकते हो आपकी जो सेटिंग आ गई, ये आपको ऊपर कर लेना है। ये आपको बॉक्स दिखाई दे रहा है, इस पर आपको क्लिक करना है। काफ़ी लाउड साउंड होगा, धूल मिट्टी डस्ट पानी वगैरह कुछ भी भरा हुआ आपके स्पीकर में निकाल कर फेंक देगा, आपके स्पीकर पूरी तरह से क्लीन एंड साफ हो जाएंगे। यहाँ पर आपको ऐड वगैरह भी दिखाई दे सकते हैं, बट आपको ऐड पर ध्यान नहीं देना। ये आपको बॉक्स दिखाई दे रहा है, उस पर आपको क्लिक करना है। चलिए हम एक बार क्लिक करते हैं। आपको हो सकता है साउंड ना सुनाई दे रहा हो, एक बार साइड रुक जाना, मैं अपने मोबाइल को एक तरह से, अब आपको साउंड प्रॉपर तरीके से सुनाई देगा। चलिए हम दोबारा से क्लिक करते हैं। तो आपने देखा काफ़ी लाउड साउंड होता है, धूल मिट्टी डस्ट पानी वगैरह कुछ भी भरा हो निकाल कर फेंक देता है। देख सकते हो ऐड वगैरह आ गए, देखो हम गूगल पर हैं तो ऐड वगैरह दिखाई देंगे आपको, बट ऐड पर आपको ध्यान नहीं देना है। इस बॉक्स पर क्लिक करना है, काफ़ी लाउड साउंड होगा, धूल मिट्टी डस्ट वगैरह सब कुछ निकाल कर फेंक देगा। उम्मीद करता हूँ आपको ये वीडियो पसंद आई होगी। वीडियो पसंद आई हो वीडियो को लाइक करना, यहाँ पर पहली बार आए हो सब्सक्राइब कर लेना। अगर आपका कोई सवाल है कमेंट कर सकते हो। थैंक यू सो मच, आज की वीडियो में बस इतना है।